ले जाओ भैया 500 में, 500 में पैसे नहीं है, चुरा लो चुरा लो। अरे चुटकी बेटा जल्दी चलो 500 वाला इंसान हमें मिल गया। अरे बाप रे छुप जाता हूँ। अरे बाप रे बाप 500 वाला इंसान कहाँ पर है? चिंटू भैया 500 वाले इंसान के साथ एक फोटो मेरी भी खींच देना। अरे चुटकी मैं 500 वाला इंसान नहीं हूँ, मैं तो अपना सामान बेचने के लिए झूठ बोल रहा था। कोई बात नहीं अंकल, मैं अभी भी तुम्हारी दुकान पे से सामान खरीदूंगी। थैंक यू चुटकी बेटा। बोल तुझे मैं क्या दूं? जूस की बोतल, ये ले जूस की थैली। चुटकी तू पी जूस की बोतल, मैं तो चिकन स्टिक खाऊंगा। दोस्तों तुम लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया, प्लीज दोस्तों इस वीडियो पर 10,000 लाइक कर दो। ये तो बहुत चरपटा है। चिंटू भैया तुम्हें क्या हुआ? कुछ नहीं चुटकी, कुछ भी नहीं।